वूसा ने कौम ही और याद करो जबकि मूसा ने अपनी कौम से कहा यकीन अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है कि गाय को जिबा करो ये वाक पहले आपको बता दूं फिर हम यह आयात तेजी से पढ़ लेंगे बनी इसराइल में एक शसकतल हो गया आमिल दामी और कातिल का पता नहीं चल रहा था Allah ने हजरत मूसा के जरिए से ने हुक्म दिया कि गाय को जबा करो और उसके जिस्म के एक टुकड़े से इस मुर्दे का को छुओ वो जी उठेगा और वो बता देगा मेरा कातिल कौन है अब यकी है ये, ये मौजदात की शक्ल है जो बार बार आ रहे हैं और सबक इस उम्मत के अंदर मौजदात का आपको बहुत अबल दखल मिलेगा इसमें एक तो यह कि गाय को जबा करना वो गाय के तकद का जो उनके दिल में जहन में था तो जिवा करने से उसके ऊपर भी लेकिन जब यह हुक्म मिला और उनके दिलों के अंदर वो बचने की और गाय की तकदीश जो है वो पिली हुई थी अब इन्होंने सवाल करके किसी तरीके से बचने के लिए मीन बेख निकाली कैसी गाय हो क्या रंग हो किस तरह की हो किस उम्र की हो बिल आखिर ये जब हर तरफ से घेराव उनका हो गया और सब चीजें जो है उनके सामने वाजे कर दी गई तब उन्होंने समझिए चारों नाचार बाद नाखास्ता उसको सब तर्जुमा कर लीजिए वूसा ने कौम ही इन या मरकमन तस्बह बकरा और याद करो जबकि ने कहा अपनी कौम से अल्लाह हुक्म देता है तुम्हें एक गाय को जबा करो कालुआ तुजो उन्होंने कहा कि आप हमारे साथ कोई मजाक उड़ा रहे ये क्या बात आप कह रहे हैं फरमाया मैं अल्लाह की पनाह तलब करता हूँ इससे हो जाऊं इन दिन के मामला के अंदर इस्तेजा और तमस्कुर को शामिल करना अब उन्होंने कहा अच्छा ऐसी ही बात है तो जरा आपने दुआ कीजिए कि वह हम पर बाजें कर दे वो कैसी हो काला नहु यकून

जरा तो एक दफा और दुआ कीजिए अपने रब से वो हमें बता दे उसका रंग कैसा होना चाहिए अल्लाह फरमाता है कि वो गाय ऐसी होनी चाहिए जर्द रंग शोख रंग शोख ज़र्द रंग की चमकीली जो देखने वालों को खूब अच्छी लगे पसंद आए दिल में खूब जाने वाली अब जो ज्यादा से ज्यादा उनके हम मुकद्दस समझे जाते थे गाय रफ्तारफ्ता सवाल करके अगर पहले ही हुक्म पर वो कर देते तो किसी भी गाय को जबा कर देते लेकिन यहाँ घिराव उनका हो रहा है कि जिसकी तकदस का उनके जहन में जादा से ज्यादा है उसी को वाजे किया जाए फिर उन्होंने कहा जरा फिर अल्लाह से दुआ कीजिए और वो हमें यह बताए कि वो कैसी हो इन बकरे ना यकीन हम कुछ शुबे पे पड़ गए हैं ये गाय का मामला मुशतबा हो गया है हम पर काला इन्ना यकुल फरमाया फरमाता बकर वाला तस्र हाफिस वो एक ऐसी गाय होनी चाहिए जो कोई जिससे मुश्कत न ली जाती हो ना वो हल जोतती हो और ना वो रेहट का पानी खींचती हो तस्वीर ना तो वो जमीन को जोतने में हल चलाने में काम नहीं ली जाए वाला तस्वीर हाफस और न खेती को पानी पिलाने के लिए वो पानी खींचने में इस्तेमाल किया जाए मुसलमत और पूरी सालिम होनी चाहिए यक रंग लाश या तफिया उसमें किसी दूसरे रंग का कोई दाग तक ना हो अब क्या करते घेराव में आ गए कहा उन्होंने कि ठीक है अब तो आपने बात जो है पूरी तरीके से वाज कर दी फू है वो या तब उन्होंने उसको निबाह किया और वो करने वाले नहीं थे दिल में नहीं था बाद ना खास था अब देखिए यहां तरतीबरा वाकई की जो है मुख्तलिफ हो गई है जो इस जिब है बकरा का सबब था वो बाद में बयान हो रहा है तो यार आपने चूंकि वाक्यात को उस तरीके से बयान किया है लिहाजा वह तरतीब दूसरी है